आप कहाँ से हैं? मैं उत्तराखंड देहरादून से हूँ जी। देहरादून से। आपने हमारे पास 3 या 4 सीटिंग ली है। हाँ 4 सीटिंग ली है मैंने। क्या रिजल्ट आया? मैं बहुत बढ़िया, मैं हर तरह से चलने में फिरने में मुझे किस तरह की कोई दिक्कत नहीं है। और मैं अब मैं बैठ जाता हूँ। अच्छा। और उठ जाता हूँ किस तरह से और किस तरह से, और मैं ये कर लेता हूँ। सीढ़ी चढ़ते हो? पहले अब मैं सीढ़ी भी चढ़ता हूँ। ऑपरेशन कराने की जरूरत है? नहीं, अब जरूरत नहीं है मुझे। और मैं करीब 10 से 12 साल पहले मुझे दिक्कत हुई थी और मेरे वहाँ देहरादून में डॉक्टर ने ऑपरेशन बोला मेरा। अब ऑपरेशन कराने की जरूरत है? नहीं जी, अब जरूरत नहीं है मुझे। सब काम करिएगा, एकदम बेहतरीन रहेंगे। और जिसने आपको भेजा था, मैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। वो वहाँ रहते हैं, ये चाइना रहते हैं, और वो चाइना और अमेरिका बार बार रहते हैं। तो उन्होंने मुझे कंसल्ट करके कि आप वहाँ शेरवानी जी के पास जाइए, उन्होंने भेजा है मुझे। नरेश जी ने। ठीक है। नरेश जी का बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे रहिए आप, और बिल्कुल बेहतरीन रहेंगे आप। ठीक है? हाँ जी, ठीक है जी, धन्यवाद जी।